हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि यदि दोस्तों आपके फ़ोन में आवाज़ कम आती है, दोस्तों यहां पे आपको कोई गाना या वीडियो आप देख रहे हो, कोई फिल्म देख रहे हो, तो उसमें यदि आपके फ़ोन में आवाज़ कम आ रही है यहाँ पे, और यदि दोस्तों आपके फ़ोन में कोई कॉल आ रही है तो यहाँ पर आपको आवाज़ कम आ रही है, सुनाई कम आ रही है, तो दोस्तों आप अपने फ़ोन में बढ़ा सकते हो 500% तक अधिक साउंड। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन में साउंड को किस प्रकार बढ़ा सकते हो, आप अपने फ़ोन में वॉल्यूम किस प्रकार से बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। यदि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मैं जो भी नई वीडियो लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। चलो बिना समय वेस्ट किए चलो चलते अपनी वीडियो पर। तो सबसे पहले दोस्तों आपको चले जाना है अपने प्ले स्टोर में। मेरे फ़ोन में प्ले स्टोर यहाँ पे है, अपने प्ले स्टोर में आपको चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च बार है, सर्च बार में आपको सर्च करना है यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर। दोस्तों यहाँ पे आपको लिख लेना है वॉल्यूम बूस्टर। दोस्तों यहाँ पे मैंने लिख लिया है, इसे यहाँ पे सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक एप्लीकेशन, ये वाली एप्लीकेशन आएगी। आपको ये वॉल्यूम बूस्टर जो एप्लीकेशन है ये सभी के फ़ोन में इजीली चल जाती है। दोस्तों आपको इसे यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। मैं ये इंस्टॉल कर रहा हूँ दोस्तों, अभी थोड़ा समय इसमें लग रहा है। छोटी सी एप्लीकेशन है दोस्तों, केवल और केवल 3-4 MB की एप्लीकेशन है ये, और इससे आप अपने फ़ोन में वॉल्यूम को बढ़ा सकते हो, और वो भी 500% तक। दोस्तों आपको ये वीडियो पूरा वॉच कर लेना और ध्यान से देखना है। ये दोस्तों यहाँ पे अब इंस्टॉल हो चुकी है, आप इसको यहाँ पे ओपन आपको कर लेना है। मैं इसे यहाँ पे ओपन कर दे रहा हूँ, और दोस्तों मैं यहाँ पे अब जब अपने फ़ोन का वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, वॉल्यूम दोस्तों मैं यहाँ पे बढ़ा रहा हूँ, तो ये यहाँ पे एक लाइन जो ऊपर वाली लाइन है ये यहाँ पे इस प्रकार से बढ़ रही है, और नीचली वाली जो लाइन है ये अभी नहीं बढ़ी है दोस्तों। तो वॉल्यूम की मैंने 100% यहाँ पे कर दिया दोस्तों, 100% लिखा हुआ है। आपको भी इस प्रकार से ये वॉल्यूम 100%, और जो बूस्ट है, बूस्ट पे दोस्तों आपको भी इसे यहाँ पे भी नीचले वाली लाइन को भी 100% पे ही बढ़ा लेनी है। इस प्रकार से ये दोनों लाइन मैंने पूरी 100% कर दिया दोस्तों। अब दोस्तों इस प्रकार से अब यहाँ पे आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद दोस्तों ऊपर से हम देखेंगे जो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन आ रही है, इन नोटिफिकेशन को यहाँ पे इस प्रकार से आप हटा देंगे, और ये जो वॉल्यूम बूस्टर वाला जो यहाँ पे नोटिफिकेशन है आपको इसे ओपन कर लेना है। इस प्रकार से ओपन करने के बाद दोस्तों आपको इससे पहले आप अपने गाने को सुनकर देख लेना, अपनी वीडियो को सुनकर देखना है दोस्तों। उसमें यदि आपको फिर भी कम लग रहा है कि अभी वॉल्यूम कम है, तो आप उसे फिर किस प्रकार से बढ़ाओगे। तो यहाँ पे दोस्तों सेटिंग है, सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको चले जाना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाने के बाद दोस्तों जहाँ पे दोबारा सेटिंग लिखा हुआ है, सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको फिर के जाना है, और यहाँ पे दोस्तों आप निचले वाले ऑप्शन पे इस प्रकार से इसे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो वॉल्यूम है केवल और केवल 60% तक बढ़ा हुआ है। आपको इसे यहाँ पे 70% कर सकते हो, 80% भी कर सकते हो दोस्तों, और 90% और 100% तक आप इसे बढ़ा सकते हो। इससे दोस्तों आपके फ़ोन में जो वॉल्यूम है वो कई परसेंट दोस्तों 500% मतलब लगभग काफ़ी परसेंट तक आपको ये आवाज़ बिल्कुल अधिक हो जाएगी। आपको जो कॉलिंग आएगी, कॉलिंग में भी दोस्तों आपको आवाज़ बढ़ी हुई दिखाई देगी दोस्तों। और यदि आप कोई गाना या आप कोई वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, आप कोई मूवी वगैरह देख रहे हैं, तो आपको उसमें भी यदि आपको वॉल्यूम कम दिख रही है तो इस प्रकार से दोस्तों आप इसे यहाँ पे बढ़ा सकते हो, 100% कर सकते हो दोस्तों। और यदि दोस्तों आपको इस प्रकार से आप अपने फ़ोन में वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो ईजिली ये बढ़ जाएगा, और ये सभी के फ़ोन में ये जो एप्लीकेशन है सभी के फ़ोन में वर्किंग है दोस्तों। और यदि इस प्रकार से आप चलाते हो
अपने फ़ोन का वॉल्यूम बढ़ाते हो तो दोस्तों आपको इस प्रकार से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। और यदि दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मैं जो भी नई वीडियो लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। चलो मिलते हैं किसी ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।